हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज पूनम बग्गा बैक अगेन विद द थर्ड चैप्टर प्लेइंग विद नंबर्स. इन आर लास्ट क्लास वी डिड एक्सरसाइज 3.6 बेस्ड ऑन द हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और द एचसीएफ ऑफ गिवन नंबर्स. टुडे वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट द लोएस्ट कॉमन मल्टीपल ऑफ गिवन नंबर्स. दिस इज अगेन अ वेरी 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड इट विल ऑल्सो बी यूजफुल इन योर फ्यूचर क्लासेस. सो बी अटेंटिव एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड. The lowest common multiple or the LCM in short of two or more given numbers. So here again we will be taking up either two numbers or more than two numbers at a time. Their LCM is the lowest of their common multiples. So what we see here is that once we write down the common multiples of two or more numbers, the lowest of all those common multiples is called the LCM of given numbers. By lowest, we mean the smallest number, or we can say the least of all the common multiples. हमें दिए हुए numbers के common multiples लिखना तो आता ही है. उन common multiples में से जो सबसे छोटा multiple होगा उसे हम दिए हुए numbers का LCM कहते हैं. To get a better understanding, we take this example. Find the LCM of 12 and 18. Now CM, M means multiple. So first of all, we should write the multiples of the given numbers. First we write the multiples of 12. Now all the numbers that come in the table of 12 are the multiples of 12. 12 ki table likhenge hum yahan pe. 12 ones are 12, 12 twos are 24, then 12 threes are 36, 12 fours are 48, then 60, then we know it's 72, then we have 84, 96, 108, then 120, and so on. This is the table of 12. Now we will write down the multiples of 18. We know 18 ones are 18, 18 twos are 36, 18 threes are 54, then 72, then 90, then 108, and so on. These are the multiples of 18. Now we will select the common multiples. Just have a look. 12 and 24, they are not here. Then look at this number 36. It is present in the list of multiples of both the numbers. 36 common multiple hai, aur hum yahan likhenge pehla common multiple 36. अगला कॉमन मल्टीपल आप देखेंगे 48, 60 तो यहाँ नहीं है, 72 ज़रूर है दोनों लिस्ट में, और नेक्स्ट कॉमन मल्टीपल हो गया 72. देन विच इज़ द नेक्स्ट वन, 84 एंड 96 दे आर नॉट हियर, बट यस 108 इज प्रेजेंट. सो 108 इज अगेन अ कॉमन मल्टीपल ऑफ बोथ द नंबर्स, एंड सिमिलरली वी कैन गेट मेनी मोर नंबर्स. नाउ the lowest of all these common multiples, the smallest one, it is 36, and so the LCM of given numbers is 36. Got it? So what we have done, we have written the multiples of 12 and 18, then we wrote the common multiples, and the smallest of these common multiples is the LCM of the given numbers. Now there are many more methods of finding the LCM. And what are these? We know the listing multiples method. The method this we discussed just now is the same method, listing multiples method, where we listed the multiples of 12 and then of 18, and then we selected the LCM. The next method that we will be discussing is the prime factorization method, in which we will be writing the prime factors of the given numbers and then we will find the LCM. And we have another method, which is the division method. We will solve the same example by these two methods also, so that you can then compare all the three methods. We take the same example, find the LCM of 12 and 18, and now we will solve by the prime factorization method. Is method se karenge. To sabse pehle hum 12 aur 18 ke prime factors likh lete hain, aur sabse pehle usse bhi pehle hum प्राइम फैक्टर्स रिकॉल कर लेते हैं. क्या क्या थे प्राइम नंबर्स? 2, 3, 5, 7, 11, 13,
17, ये सभी प्राइम नंबर्स होते हैं और इनको हम फैक्टर्स में यूज़ करेंगे. तो प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ 12 लिखेंगे. स्ट्रेट लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन, 2 से सबसे पहले डिवाइड हो रहा है, इवन नंबर है, तो 2 6 are 12, 2 3 are 6 एंड 3 1 are 3. दीज आर द प्राइम फैक्टर्स ऑफ 12. नाउ वी विल फैक्टराइज 18. 2 9 are 18, 3 3 are 9, 3 1 are 3. These are the prime factors of 18. Let us note them here. 2 into 2 into 3. And 18 can be written as 2 into 3 into 3. So these are the prime factors. Now we will write down the LCM. And how to find the LCM? There are two factors, 2 and 3, that are being used here. We will take each factor the maximum number of times it is occurring in any of the given numbers. दिए हुए numbers में जो factor maximum number of times आ रहा है उतनी बार हम LCM में उसको लिखेंगे. तो आप देखिए यहाँ पर 2, 12 की table में या 12 के factorization में तो 2 times आ रहा है और 18 के factorization में एक ही बार आ रहा है. तो हम 2 को दो बार लिखेंगे, मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स, ठीक है. और इसी तरह से 3 जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स दो बार आ रहा है 18 में. 12 में तो एक ही बार आ रहा है, 18 में दो बार आ रहा है. मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स सबसे ज़्यादा बार कितनी बार आ रहा है, दो बार. तो 3 को हम दो बार लिखेंगे और इससे हमारा मल्टीप्लाई करके LCM आएगा. या तो आप इसको इस तरह से सोच के निकालिए आंसर, या एक तरीका और है, हम उससे भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं. यहाँ पर आप देखिए 2 कॉमन फैक्टर है और ये 3 भी कॉमन फैक्टर है. तो अगर हम HCF निकाल रहे होते तब तो 2 इंटू 3 6 हो जाता HCF, क्योंकि HCF में तो हम कॉमन फैक्टर्स ही लेते हैं. लेकिन LCM में हम कॉमन फैक्टर तो लेंगे ही, 2 भी लेंगे और ये 3 भी लेंगे. कॉमन फैक्टर्स तो हम लेंगे ही, लेकिन जो फैक्टर कॉमन नहीं है, द फैक्टर्स विच आर नॉट कॉमन टू बोथ द नंबर्स, वी विल टेक देम ऑल्सो इन केस ऑफ LCM. हम उन कॉमन फैक्टर्स जो नहीं है उनको भी लेंगे. तो ये 2 कॉमन नहीं है, ये भी आएगा, और ये 3 कॉमन नहीं है, ये भी आएगा. नाउ वी विल मल्टीप्लाई एंड गेट द आंसर. 2 3 are 6, 6 are 36. अब आपका LCM आ गया 36. तो याद रखिएगा, कॉमन फैक्टर्स तो लेने ही हैं LCM के केस में, वो फैक्टर्स भी लेने हैं जो कॉमन नहीं हैं. सो दिस वॉज द प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड. नेक्स्ट वी विल सॉल्व दिस सेम क्वेश्चन बाय डिविजन मेथड ऑल्सो. वॉट इज दिस? वी विल फाइंड द प्राइम फैक्टर्स बट टेकिंग द टू नंबर्स टुगेदर. दोनों नंबर्स को एक साथ लेंगे, 12 और 18, स्ट्रेट लाइन, हॉरिजॉन्टल लाइन. और अब हम दोनों नंबर्स को एक साथ डिवाइड करेंगे और किससे लेंगे? प्राइम नंबर्स से, 2 3 5 7 11 13. इन नंबर्स को यूज़ करेंगे. सबसे पहले सबसे छोटा नंबर लेंगे और वो कौन है? 2. तो 2 से चेक करते हैं दोनों नंबर्स डिवाइड हो पा रहे हैं या नहीं. हो पा रहे होंगे तभी तो 2 से डिवाइड करेंगे, नहीं तो अगला नंबर चेक करेंगे. तो 12 और 18 दोनों 2 से डिवाइड हो सकते हैं, इवन नंबर्स हैं, तो 2 से स्टार्ट करेंगे. 2 6 are 12 एंड 2 9 are 18. नाउ अगेन ये 6 तो 2 से डिवाइड हो जाएगा लेकिन 9 नहीं हो पाएगा. तो अब हम सिर्फ 6 को ही डिवाइड करेंगे, 2 से करेंगे, 2 3 are 6 और 9 को 9 ही रहने देंगे. जो नंबर डिवाइड नहीं हो पा रहा है उसको ऐसे का ऐसा ही लिख लेंगे, उसको कोई चेंज नहीं करेंगे. लेकिन जो डिवाइड हो रहा है उसका आंसर हम डिवाइड करके लिख देंगे. तो 2 3 are 6 और 9 वैसे का वैसा लिख दिया, क्योंकि 9 2 से डिवाइड नहीं हो रहा है. इसके बाद 3 और 9, अब ये दोनों ही 2 से तो डिवाइड नहीं होंगे. तो नेक्स्ट नंबर सोचते हैं, 3. क्या ये दोनों नंबर्स 3 से डिवाइड हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं. तो अगला नंबर हम लेंगे 3. 3 1 are 3,
एंड 3 3s are 9। अब हमें ये 3 को भी डिवाइड करना है। हम चाहते हैं कि नीचे सभी नंबर्स 1 में कन्वर्ट हो जाएं। जब तक नीचे 1 नहीं आता तब तक हम ये डिवीजन प्रोसेस कंटिन्यू रखेंगे। अब हम अगला नंबर जिससे डिवाइड करेंगे वो है 3। अब 1 तो ऐसे ही लिखेंगे क्योंकि 1 डिविजिबल नहीं हो रहा है यहाँ पे 3 से, लेकिन 3 1s are 3। आ गए दोनों नंबर्स 1। अब हम यहाँ रुक जाएंगे और LCM क्या हो गया, इन सभी प्राइम नंबर्स का प्रोडक्ट। LCM विल बी इक्वल टू 2 × 2 × 3 × 3 एंड दिस इज अगेन 36। तो ये हो गया आपका LCM 36। गॉट इट? इसको इस स्टेज पे एक बार HCF से भी कंपेयर कर लेते हैं। अगर हम 12 और 18 का HCF डिवीजन मेथड से निकालें, अभी हम यहाँ पे HCF से कंपेयर कर रहे हैं, तो दोनों नंबर्स एक साथ डिवाइड होने चाहिए एक ही नंबर से। 2 से डिवाइड हो रहे हैं तो हम करेंगे 2 6s are 12 एंड 2 9s are 18। इसके बाद अब हम 2 से डिवाइड नहीं कर सकते क्योंकि 2 से 6 तो डिवाइड हो रहा है लेकिन 9 नहीं हो रहा। तो HCF के केस में हमें सिर्फ कॉमन फैक्टर्स ही लेने हैं। अगर दोनों नंबर्स एक साथ किसी से डिवाइड नहीं हो रहे हैं तो हमें वो नंबर नहीं लेना है। अब ये दोनों एक साथ किसकी टेबल में आते हैं? 3 की टेबल में। बोथ दीज नंबर्स आर डिविजिबल बाय 3 नाउ, सो द नेक्स्ट नंबर वी विल टेक विल बी 3। 3 2s are 6, 3 3s are 9। Now 2 and 3, they both do not come together in any of the tables. दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है और इसलिए अब हमें यहीं रुकना है। हमें 1 1 लाने तक नहीं जाना है। LCM में तो हम 1 लाने तक डिवाइड करते ही जाते हैं, HCF में ऐसा नहीं करना है। HCF में सिर्फ उसी से डिवाइड करना है जो दोनों नंबर्स को एक साथ डिवाइड करे, नहीं तो नहीं। जबकि LCM में हम सिर्फ एक नंबर को भी डिवाइड कर सकते हैं, दूसरे को वैसे ही छोड़ दीजिए। ये डिफरेंस है HCF में और LCM में, ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। तो आपका यहाँ पे HCF आ गया 6 और LCM है 36। एक और बात जो नोट करनी चाहिए हमें यहाँ पर वो ये है, हमारे नंबर्स थे 12 और 18, इनका LCM तो आ रहा है 36, देयर LCM इज 36 और HCF इज 6। So what do you see here is LCM is greater than the given numbers. This is greater than the given numbers and the HCF is smaller than the given numbers. ये छोटा होता है HCF और LCM बड़ा होता है दिए हुए numbers से। Equal भी हो सकता है किसी number से, जो HCF है वो इन दोनों में से किसी के equal भी हो सकता है और LCM भी दोनों में से किसी एक नंबर के इक्वल भी हो सकता है, ऐसे भी पॉसिबिलिटी है। लेकिन ज़्यादातर LCM जो है वो बड़ा होता है दिए हुए नंबर से और HCF छोटा होता है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, नेक्स्ट व्हेन वी विल बी डूइंग सम प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन दीज HCF एंड LCM, whenever we will be required to find a smaller quantity, we will be finding the HCF, and whenever we will be required to find a greater quantity, then we will be finding the LCM. तो बड़ी चीज़ के लिए LCM निकालेंगे, छोटी quantity के लिए HCF. इसको use करेंगे आगे. Next, what we have is another example. Find the LCM of 24 and 90. Here we will be using the prime factorization method. So prime factorization of 24 and 90, we will note them here. 24 2 से divisible है तो 2 से divide करेंगे, 2 12s are, then 2 6s are, then 2 3s are and then 3 1s are. This is the prime factorization of 24. Next we will prime factorize 90. 90 is again an even number, so we will start the division by 2. Yes, 2. Now we have to divide orally. How to divide? 2 4s are 8. 1 will be left, then 1 and 0 10, 2 5s are 10. Now 45 is an odd number, it is not divisible by 2. Then is it divisible by 3, the next prime number?
लेट अस चेक 4 + 5 = 9 और 9 3 से डिविजिबल है तो 45 भी 3 से डिविजिबल है. 3 से डिवाइड करेंगे 3 1s are 3, 1 and 5 = 15, 3 5s are 15. नेक्स्ट अगेन 3 5s are 15 एंड देन 5 1s are 5. सो वी हैव फाउंड द प्राइम फैक्टराइजेशन. लेट अस नोट इट हियर. 24 = 2 × 2 × 2 × 3. Then we will write down the factors of 90. 2 × 3 × 3 × 5. What I have done is, I have taken the common factors one below the other. Common factors एक ही line में लिए हैं, इससे selection करने में easy रहता है. LCM क्या हो जाएगा अब? कॉमन फैक्टर ये 2 है और ये 3 है, तो कॉमन फैक्टर तो आएगा ही आएगा. 2 भी आ गया और 3 भी. अब हमें वो फैक्टर्स भी लेने हैं जो कॉमन नहीं हैं, और वो कौन कौन से हैं? ये 2, ये 2, 3 और 5. सारे फैक्टर्स आ गए. अब जो कॉमन फैक्टर्स हैं वो तो एक बार लिखने ही हैं, जो कॉमन नहीं है उनको भी लिखना है. तो अब आप मल्टीप्लाई करेंगे 5 × 2 = 10. इसको एक साथ ले लेंगे, बाकी मल्टीप्लाई करते हैं. 3 × 2 = 6, 6 × 2 = 12, 12 × 3 = 36 एंड 36 × 10 = 360. ये हो गया LCM 24 और 90 का. गॉट इट? नेक्स्ट वी हैव द नंबर्स. नाउ वी हैव 3 नंबर्स, 40, 48 एंड 45. Now we will find the LCM again by prime factorization method, and so we will write down the prime factorization of 40, 48 and 45. Let us do it. 40, 2 2s are 4 and 0, 2 10s are 20, then 2 5s are 10 and then 5 1s are 5. These are the prime factors of 40. Next we have the number 48. Again by 2, 2 2s are 4, 2 4s are 8, 2 12s are 24, 2 6s are 12, 2 3s are 6, and in last we have 3 1s are 3. These are the prime factors of 48. Next number is 45. It is not divisible by 2. 2 से डिविजिबल नहीं है तो 3 से है. 4 + 5 = 9 और ये 3 से डिविजिबल है. 3 1s are 3 and 5, देन 3 5s are 15, देन 5 1s are 5. इन दिस वे वी हैव डन द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ ऑल दीज 3 नंबर्स. लेट अस नोट देम डाउन हियर. 40 = 2 × 2 × 2 × 5. ओके, then we will write the factors of 48. Let us shift this board little bit here. 48, 2 × 2, how many times? 4 times, × 2 × 2 × 3, and then we have the number 45, 3 × 3 × 5, 3 × 5. These are the factors of these 3 numbers. Now we will write the LCM. हमने क्या बात की थी कि जो factor maximum times आ रहा है किसी भी number में उतनी बार लेना है. पहले 2 की बात करते हैं. 2 यहाँ पे 3 बार आ रहा है, यहाँ पे 4 बार आ रहा है और यहाँ तो आ ही नहीं रहा है. तो 2 maximum कितनी बार आ रहा है? 4 times. तो 2 को हम लेंगे 4 times. ठीक है, इसके बाद 3 पे चलते हैं. 3 कितनी बार आ रहा है? इसमें तो नहीं आ रहा है, इसमें एक ही बार आ रहा है. आप देखेंगे एक ही बार है और इसमें 2 बार आ रहा है. इसको थोड़ा सा अलग कलर से देखते हैं. इसमें एक ही बार आ रहा है 3 और यहाँ पर 2 बार आ रहा है. तो मैक्सिमम टाइम्स कितनी बार आया? 2 टाइम्स. तो हम यहाँ पर 3 को 2 टाइम्स लिखेंगे, × 3 × 3. इसके बाद अगला फैक्टर है 5. 5 कितनी बार आ रहा है? इसमें 5 एक ही बार आ रहा है
और इसमें तो आ ही नहीं रहा है, इसमें भी एक ही बार आ रहा है, तो 5 को भी हम कितनी बार लिखेंगे? एक ही बार लिखेंगे। अब इनको मल्टीप्लाई करने से एलसीएम मिल जाएगा। ठीक है, एक बार फिर से देख लेते हैं। 2 मैक्सिमम 4 टाइम्स आ रहा है, तो 4 टाइम्स 2 लिखा है हमने। 3 मैक्सिमम 2 टाइम्स आ रहा है, तो 2 टाइम्स लिखा है। और 5 तो एक ही बार आ रहा है, तो एक बार लिखा है। ठीक है, अब आप इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए। दिस इज 16 इंटू 9 इंटू 5। देखिए ऐसे मल्टीप्लाई करने से थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, हमें यूज़ करना चाहिए था 5 2 10, ये प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए था, उससे इजी हो जाता है प्रोडक्ट। तो प्रॉपर्टीज़ यूज़ करनी चाहिए होल नंबर्स की। ये दोनों तो 10 हो गए प्रोडक्ट, बाकी कितने हुए? 8 एंड 9, 72, 720। देखिए कितनी जल्दी आंसर आ गया, 720 इज़ द LCM ऑफ दीज गिवन नंबर्स। एक और तरीके से आप सोच सकते हैं कि ये नंबर्स कैसे सिलेक्ट किए जाएं। तो आप देखो यहाँ पर ये 2 कॉमन है, ये 2 कॉमन है दो बार, ये दो बार है, यहाँ पर ये 3 दो बार है, और ये 5 दो बार है। तो आप हर कॉमन फैक्टर्स में से एक एक ले लीजिए। 2 कितनी बार आएगा? यहाँ से आएगा एक बार, तो 1 2 2 2 3 2, ये 2 कॉमन नहीं है, ये भी लेंगे, तो 4 बार 2 आ गया, ये देखिए। इसके बाद 3 कितनी बार आएगा? एक तो ये कॉमन यहाँ से आ गया, और 1 3 यहाँ से आ गया, तो 2 बार 3 देखिए आ गया। और 5 एक ही बार है कॉमन, उसमें से एक आ गया। तो कॉमन एलिमेंट्स में से एक एक बार ले लेंगे, और जो कॉमन नहीं है उसमें से भी ले लेंगे हम। तो ऐसे भी आप इसको विजुअलाइज कर सकते हैं। कोई भी तरीका जिससे भी आपको समझ में आ रहा है आप उसको फॉलो कीजिए, और इस तरह से एलसीएम निकाल सकते हैं। गॉट इट? नेक्स्ट वी हैव वन मोर एग्जांपल। लेट अस ट्राई टू फाइंड इट बाय द डिवीजन मेथड। इट इज अगेन अ वेरी इजी मेथड। 20 25 एंड 30, वी हैव टू फाइंड देयर एलसीएम। तो डिवीजन मेथड में तीनों को एक साथ डिवाइड करेंगे। सबसे पहले सबसे छोटे प्राइम नंबर से स्टार्ट करेंगे, और वो है 2। 2 से कौन कौन से नंबर्स डिवाइड हो पाएंगे? एक तो 20 और एक 30। 25 तो ऑड नंबर है, वो 2 से डिवाइड नहीं हो सकता, तो उसको ऐसे का ऐसा ही लिख लेंगे। 2 10s are 20, 2 15s are 30, और 25 ऐसे ही लिखेंगे, सेम। 25 विल रिमेन एज इट इज़। ओके, नेक्स्ट अगेन वी विल डिवाइड बाई 2, बिकॉज दिस 10 कैन स्टिल बी डिवाइडेड बाई 2। ये दोनों नंबर्स तो अब 2 से डिविजिबल नहीं है, लेकिन 10 तो है, तो 10 को ही डिवाइड करेंगे। 2 5s are 10, 25 विल रिमेन एज इट इज़, 15 विल ऑल्सो रिमेन एज इट इज़। ओके, नाउ वी कैन नॉट डिवाइड एनी ऑफ दीज नंबर्स बाई 2। ये सभी ऑड हैं, तो 2 से डिवाइड नहीं हो सकता। क्या 3 से कोई नंबर डिवाइड होगा? क्योंकि 2 के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर कौन सा है? 3। तो 3 से डिविजिबिलिटी चेक करेंगे, और आप देखोगे ये 15 3 से डिविजिबल है, इसलिए अब हम नेक्स्ट डिवीजन 3 से करेंगे। 3 से 5 तो डिवाइड नहीं होगा, तो 5 ऐसे के ऐसे ही रहेगा। 25 भी सेम रहेगा। 3 5s are 15, 15 को हमने 3 से डिवाइड कर दिया है, और अब यहाँ पे 5 लिख दिया। अब इनमें से कोई भी नंबर 3 से भी डिविजिबल नहीं है। आप देखिए तीनों ही 3 से डिविजिबल नहीं है, 5 और 25 और 5 तीनों। तो अब अगले प्राइम नंबर पे चलेंगे, और वो है 5। और 5 से तो ये तीनों ही डिविजिबल हैं, देखते ही पता चल रहा है। तो अब हम इसको 5 से डिवाइड करेंगे। 5 1s are 5, 5 5s are 25, एंड अगेन 5 1s are 5। अब क्या हमें नीचे 1 मिल गया है तीनों में? तीनों में नहीं आया है, ये 5 अभी भी बचा है, इसको भी डिवाइड करेंगे, और किससे? 5 से ही। तो 5 से डिवाइड करेंगे, 1 तो ऐसे ही रहेगा, 5 1s are 5, एंड 1 विल बी एज इट इज। नाउ वी गेट द प्राइम फैक्टर्स, एंड द LCM विल बी देयर प्रोडक्ट। 2 into 2 into 3 into 5 into 5, and remember it's always easy to multiply 5 and 2 first, because then we get a 10, and it's easy to multiply by 10.
तो सबसे पहले ये 5 और 2 मल्टीप्लाई किया, 10 आ गया। इस 5 और 2 को मल्टीप्लाई किया तो फिर से 10 आ गया। 10 इंटू 10 इट्स 100। और अब कौन बच गया, ये 3। 3 इंटू 100 इट इज़ 300। तो देखिए कैसे डायरेक्टली कर दिया हमने, बिना पेपर पेन के यूज़ किए वर्बली ही आंसर निकल गया। सो 300 इज़ द LCM ऑफ दीज नंबर्स। सो दिस वॉज योर टॉपिक बेस्ड ऑन LCM ऑफ गिवन नंबर्स। आई होप इट इज़ क्लियर टू यू दैट वॉट इज़ द LCM एंड हाउ टू फाइंड इट। इन आर नेक्स्ट क्लास वी विल बी टेकिंग अप प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन HCF एंड LCM। टिल देन गुड बाय।